અંકલેશ્વર ઉમરવાડા નજીક દેશની પ્રથમ ખાનગી સાવરિયા ગતિ શક્તિ કાર્ગો ન્યૂ અંકલેશ્વર ટર્મિનલ નું પ્રબંધ નિર્દેશક પ્રવીણ કુમાર હસ્તે ઉદઘાટન કરવામાં આવ્યું હતું નિર્માણ પામેલ ન્યૂ અંકલેશ્વર ટર્મિનલ ખાતેથી ગુડ્સ ટ્રેને લીલી ઝંડી આપી પ્રસ્થાન કરાવાયું હતું અંકલેશ્વર ઉમરવાડા નજીક સાવરિયા ગતિ શક્તિ કાર્ગો દ્વારા રૂપિયા છસો કરોડના ખર્ચે ન્યૂ અંકલેશ્વર ટર્મિનલની નિર્માણ કરાયું છે દેશનું પ્રથમ ખાનગી ટર્મિનલનો ઉદઘાટન સમારંભ યોજાયો હતો જેમાં રેલવે પ્રબંધ નિદેશક પ્રવીણ કુમાર બીડી એસપી વર્મા ઓપી અને બીડી શોભિત ભટનાગર વડોદરાના મહાપ્રબંધક દીપક કુમાર ગુપ્તા અને સાવરિયા શક્તિ કાર્ગોના ડાયરેક્ટર નિકુંજ અગ્રવાલ સહિતના અધિકારીઓ અને કર્મચારીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા ઉદઘાટન સમારંભનો દીપ દ્વારા પ્રારંભ કરવામાં આવ્યો હતો બાદમાં પૂજાવિધિ સાથે સાવરિયા ગતિશક્તિ શક્તિ કાર્ગોનું અંકલેશ્વર ટર્મિનલનું ઉદઘાટન કરવામાં આવ્યું હતું બાદમાં ન્યૂ અંકલેશ્વર ટર્મિનલ ખાતેથી રેલવે પ્રબંધ નિદેશક કુમાર સહિતના મહાનુભાવોના હસ્તે પ્રથમ ગુડ્સ ટ્રેનને લીલી ઝંડી આપી પ્રસ્થાન કરાવ્યું હતું આ સાવરિયા ગતિશક્તિ કાર્ગો દ્વારા અંકલેશ્વર પાનોલી ઝઘડિયા દહેજ ભરૂચ સહિતના ઉદ્યોગો માટે આશીર્વાદરૂપ સાબિત થઈ શકે છે આ પ્રસંગે ઉમરવાડા ગામના સરપંચ ઇમ્તિયાઝ માકરોડ બાબુભાઈ વકીલ સહિત ગામના આગેવાનો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા ये अभी हमारा फर्स्ट फेज है जिसमें कि अभी हमारा जो रेल साइडिंग है वो इनिशिएट हो गया है इसके बाद हमारा आईसीडी, हमारे वेयर हमारे तो पूरा मिला के हमारा बहुत बड़ा सिंगल विंडो सॉल्यूशन बनने वाला है जिसके अंदर की यहाँ की जो आसपास की जितनी भी 80 किलोमीटर की एरिया में या उससे भी आगे की जो इंडस्ट्रीज़ है उनको काफ़ी फायदा होगा और उनका लॉजिस्टिक्स का बहुत बड़ा प्रॉब्लम सॉल्व होगा और उनको बहुत अच्छी नई इनोवेटिव सॉल्यूशंस मिलेंगे अभी लॉजिस्टिक्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ ट्रक बेस्ड लॉजिस्टिक्स है रोड बेस्ड लॉजिस्टिक्स है और बहुत ही कम स्केल पे रेल बेस्ड लॉजिस्टिक्स है तो हमारा पूरा ध्यान हमारी पूरी कोशिश इस चीज़ में रहेगी कि हम ऐसे सॉल्यूशंस लेकर आए ऐसे इनोवेटिव प्रोडक्ट्स दे पूरे मार्केट को जिसकी वजह से आ, उनको भी बहुत अच्छा सहयोग मिले हमने हमारी तरफ से अभी आ, जैसे कि एक इंडस्ट्री है सीमेंट इंडस्ट्री है तो उसमें अल्ट्राटेक सीमेंट का आज हमारा फर्स्ट ट्रैक आया है तो हम लोग उनके लिए भी बहुत थैंकफुल है कि उन्होंने हमको इतना सपोर्ट किया और आगे भी हम लोग यही कोशिश करेंगे कि उनका और सपोर्ट हमें मिले और हम लोग यहाँ पे उनके लिए बहुत अच्छे तरीके से उनका लॉजिस्टिक्स मैनेज करें एंड टू एंड डिलीवरी उनको पूरी प्रोवाइड करवाएं इसका हमारी पूरी कोशिश रहेगी एंड ये एक हमारे देश के लिए बहुत अच्छा मौका है क्योंकि इतना बड़ा मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर अब जो रेडी हो गया है वो अब यूटिलाइजेशन में आएगा तो हम बहुत ही थैंकफुल है डीएफसी के टीम के लिए सर के लिए क्योंकि इन्होंने इन्हों, इनकी गाइडेंस की वजह से ही पूरा आज संभव हो पाया तो थैंक यू सोच जो तो आज हम लोगों ने ये सामैया शक्ति और डी के सौजन्य से ये जो तो हमने आज कमीशन किया है ये बहुत बड़ा काम है ये जहाँ तक मेरी नॉलेज है ये देश का प्रथम प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप का प्रथम मल्टी मोडर लॉजिस्टिक पार्ट और अभी इसमें बहुत सारे काम होने हैं बहुत सारे इसमें वेयर हाउसेज बनने हैं जो कि गति शक्ति बनाएगा और इसमें कुछ इंटरलॉकिंग के काम बचे हैं वो करेंगे पर अभी हमने पहली ट्रेन यहाँ पे अल्ट्राटेक की सीमेंट की पास करी है दिस इज वन ऑफ द गोल्डन मोमेंट फॉर डीएफसी एंड फॉर द प्राइवेट पार्टी दैट इज सामरिया गति देश के विकास को तो बहुत फायदा हो तो बहुत फायदा होगा क्योंकि देखिए जो भी जो ट्रैफिक है लॉजिस्टिक्स है लॉजिस्टिक तो प्राइवेट पार्टी का ही होता है उसको कैसे हम फास्टर मोड से हम ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं ये डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर में आपको पता है कि 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गाड़ियाँ चलती है और एवरेज स्पीड हमारी जो है पचपन हजार के आसमान है तो कोई भी कार्गो यहाँ पे आएगा तो उसकी एक श्योरिटी है कि गारंटी टाइम में और बहुत द्रुत गति से अपने डेस्टिनेशन में पहुँचेगी